दोस्तों ये लड़का चलो मजे देखते से हो डिब्बे के ये अंदर लड़का लेटकर कार्टून के लाइटों से अंदर खेल रहा होता है। तभी ये लाइटें देखकर लगा लड़की के तुरंत बैठा है। दौड़कर चलो आती है देखिए और लड़की लड़के को ने एक वीडियो दिखाती है। वीडियो वीडियो देखा, में अभी दिखाया इसको जा वीडियो रहा था दिखा कि रहे। ये अच्छा लाइट वाले पाइप के अंदर से बहुत ओ सारे कलर वाले पानी को निकाल लेंगे, तो फिर इसको अंधेरे में ओ लेकर चलो जाएंगे तो ये देखते बहुत ओ उजाला करता है। तभी इन चलो दोनों को देखते इस वीडियो रियल पर है या जरा भी फेक। यकीन नहीं होता है। तो ये लड़का लाइक करो जल्दी वीडियो से को, कलर चैनल को वाले सब्सक्राइब पाइप को करो। कट करके एक ग्लास में कलर वाले वो अभी पानी ये को लोग निकाल भी देता है। ट्राई फिर कर ये रहे हैं। दोनों लोग जल्दी से टॉयलेट में चले अच्छा जाते हैं। फिर जैसे ही लाइट को बंद करते हैं तो है, फिर चलो जो इन देखते दोनों हैं, ये के लोग साथ अभी हुआ वो बाथरूम में जा रहे देखकर हैं। तो आपके भी होश उड़ चलो जाएंगे, देखते लेकिन वो हैं। देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को जो पसंद दूध को करने वाले पसंद इस करते हैं वीडियो को लाइक करें, लाइक और वीडियो को चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब दो। करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद शराब करता वाले है। कोई तो शराब बेवड़ा है, पीने वाला वीडियो बेवड़ा इस नहीं, वीडियो से कृपया दूर रहे। बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। फिर ये तो सच में हो गया, मतलब वो गजब तो यार।